हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी। वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। घर का खाना सिर्फ पेट ही नहीं, मन भी भरता है। सब कुछ साफ हो तभी दिल से खाना बनाने का मन करता है। तो यहाँ पे शाम का खाना मेरा बन चुका है एंड काफ़ी सारे बर्तन हो गए हैं धोने के लिए एंड किचन भी गंदा हो चुका है। तो चलिए चुटकियों में इन सभी को सफाई कर देते हैं एंड ये सफाई हो चुकी है। आप देख सकते हैं अब कितना क्लीन हो गया है। तो अब बारी आती है खाना निकालने की। इनकी लाइफ ग्लैमरस दिखती है रील्स में, असल में ये जंग का मैदान है। प्यार से बना हर निवाला रिश्तों में मिठास घोल देता है। सबको सिर्फ खाना चाहिए होता है, पर किसी को ये नहीं पता होता है कि उस खाना बनाने के पीछे कितनी मेहनत छिपी हुई होती है। तो जो भी आपके लिए खाना बनाते हैं प्लीज़ उनको अप्रिशिएट करिए, थैंक यू बोलिए एंड खुश रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।